फुकरा भाई तो ब्लॉगिंग नहीं करता है, लेकिन तू करता था, तू क्या उखाड़ दिया? सही पकड़े हैं। हाँ बोल, ये जो व्लॉगर व्लॉगर कर रहा है ना, ऊपर से नीचे तक 4 बार खरीद लूंगा। फुकरा भाई, इतना पैसा होने के बाद भी आप सस्ता चीज खरीदते हो। फुकरा भाई, इसे क्या करवाओगे? चपरासी बनाओगी कि कपड़ा धुलवाओगे?